खाना खाने के बाद गैस का बनना, पेट का फूलना, बहुत डकारे आना, फ्लैचुलेंसी होना, अगर आप इस समस्या से सफ़र कर रहे हैं तो आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। इंडाइजेशन या फिर अपच दो तरह से होते हैं। एक जिसके पीछे कोई रीज़न होता है, कोई डिज़ीज़ है जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, जैसे कि जर्ड है या फिर क्रॉन्स डिजीज़, इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ है या फिर कोई और डिजीज़ हैं, इन्फेक्शन है, कोई वायरल गैस्ट्रोएंटराइटिस है, उनकी वजह से भी ये सिम्टम्स आते हैं। दूसरा कारण होता है फंक्शनल डिस्पेप्सिया। फंक्शनल डिस्पेप्सिया का मतलब होता है आपको बिना किसी वजह से, आपको कोई भी कारण पीछे नहीं होता है, कोई डिजीज़ नहीं होती है इंटेस्टाइन की या पेट की, फिर भी आपको इस तरह की ब्लोटिंग या फिर गैस का फॉर्मेशन हो रहा है। तो जो फंक्शनल डिस्पेप्सिया होता है, आइए आज हम इसको समझते हैं। हमारे खाना पचाने में दो चीज़ें बहुत सहायक होती हैं। पहला है हमारे डाइजेस्टिव जूसेस का सिक्रीशन और दूसरा है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर इंटेस्टाइन के मूवमेंट्स। अगर ये प्रॉपर होते हैं तो हमारा खाना प्रॉपर पचता है। अब बहुत सारे फैक्टर्स ऐसे होते हैं जिसकी वजह से हमारे ये दोनों चीज़ें अफेक्ट होती हैं। फैक्टर्स जैसे हमारे खाने पीने में कुछ गड़बड़ हो गई, लाइक जो लोग अल्कोहल लेते हैं या फिर जो लोग बहुत चाय पीते हैं या जो लोग बहुत कॉफ़ी पीते हैं, वो उनका डाइजेस्टिव जूसेस का सिक्रीशन और मोटिलिटी को अफेक्ट करता है। सेकंड है स्ट्रेस लेना, नींद प्रॉपर नहीं होना। ये बहुत सारे ऐसे फंक्शनल रीज़न हैं जिनकी वजह से ये दो चीज़ें अफेक्ट होती हैं। तो आइए इसको किस तरह से ठीक किया जाए। अगर फंक्शनल डिस्पेप्सिया से आप सफ़र कर रहे हैं तो कुछ चीज़ें आप डाइट के अंदर अवॉइड करिए, रिस्ट्रिक्शंस में लाइए और कुछ चीज़ें ऐड ऑन करिए जो कि आपकी ब्लोटिंग और एब्डोमिनल डिस्टेंशन को कम करेगा। जब भी आप आइए पहले हम जानते हैं क्या चीज़ें आप इंक्लूड करें अपनी डाइट के अंदर। डाइट के अंदर इंक्लूड करिए, आप जब भी खाने में छोंक लगवाते हैं, अपनी सब्जी में छोंक लगवाते हैं तो उसके अंदर हींग का और अदरक का छोंक ज़रूर लगवाएं। अदरक और हींग जो होते हैं इनके अंदर कुछ ऐसे एजेंट्स होते हैं, ऐसे केमिकल्स होते हैं जो कि आपकी ब्लोटिंग को और गैस फॉर्मेशन को रोकते हैं। सेकंड थिंग है, आप दिन के खाने में दही या फिर मट्ठा, छाछ ज़रूर यूज़ करें। थर्ड है, आप अगर कॉन्स्टिपेटेड रहते हैं तो रात को दूध के साथ इसबगोल हस्क ज़रूर लें। फ्रूट के अंदर पपीता या केला दिन के समय ज़रूर लें। तो ये आपके खाने को पचाने में हेल्पफुल होंगे। क्या चीज़ें अवॉइड करें? अवॉइड करें ज़्यादा चाय लेना, ज़्यादा कॉफ़ी पीना, स्मोकिंग, अल्कोहल, अनियन ज़्यादा कंज्यूम करना आप अवॉइड करें। ये सारी चीज़ें अगर आप ऐड ऑन करते हैं अपने डाइट के अंदर तो आपको ब्लोटिंग के अंदर काफ़ी रिलीफ मिलेगा। थैंक यू।